प्यारे बच्चों, देखो इक्लेयर्स टॉफी। इक्लेयर्स टॉफी को हिंदी में एक्लेयर टॉफी कहते हैं। इसके अंदर चॉकलेट भरी होती है। टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो मेलोडी टॉफी। मेलोडी टॉफी को हिंदी में मेलोडी टॉफी कहते हैं। ये मीठी और च्यूइंग होती है। ये है मेलोडी टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो अल्पेनलीबे टॉफी। अल्पेनलीबे टॉफी को हिंदी में अल्पेनलीबे टॉफी कहते हैं। ये दूध से बनी होती है। ये है अल्पेनलीबे टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो कच्चा मैंगो बाइट टॉफी। कच्चा मैंगो बाइट टॉफी को हिंदी में कच्चा आम टॉफी कहते हैं। ये खट्टी मीठी होती है। ये है कच्चा आम टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो ऑरेंज बाइट टॉफी। ऑरेंज बाइट टॉफी को हिंदी में ऑरेंज बाइट टॉफी कहते हैं। इसमें संतरे का स्वाद होता है। ऑरेंज बाइट टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो पॉपिंस टॉफी। पॉपिंस टॉफी को हिंदी में पॉपिंस टॉफी कहते हैं। ये रंग बिरंगी होती है। ये है पॉपिंस टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो किस्मी टॉफी। किस्मी टॉफी को हिंदी में किस्मी टॉफी कहते हैं। इसमें इलायची का स्वाद होता है किस्मी टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो बाइट टॉफी। मैंगो बाइट टॉफी को हिंदी में मैंगो बाइट टॉफी कहते हैं। ये आम के स्वाद की होती है। ये है मैंगो बाइट टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो पल्स टॉफी। पल्स टॉफी को हिंदी में पल्स टॉफी कहते हैं। इसके अंदर खट्टा मसाला होता है। पल्स टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो कॉफी बाइट टॉफी। कॉफी बाइट टॉफी को हिंदी में कॉफी बाइट टॉफी कहते हैं। इसमें कॉफी का स्वाद होता है। ये है कॉफी बाइट टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो कैंडी मैन टॉफी। कैंडी मैन टॉफी को हिंदी में कैंडी मैन टॉफी कहते हैं। ये कई फ्लेवर में मिलती है। प्यारे बच्चों, देखो मिल्क टॉफी। मिल्क टॉफी को हिंदी में दूध वाली टॉफी कहते हैं। ये नरम और मीठी होती है। दूध वाली टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो बटर टॉफी। बटर टॉफी को हिंदी में मक्खन टॉफी कहते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट होती है। ये है मक्खन टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो लैक्टो किंग टॉफी। लैक्टो किंग टॉफी को हिंदी में लैक्टो किंग टॉफी कहते हैं। ये दूध से बनी होती है। ये है लैक्टो किंग टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो लैक्टो कैलामाइन टॉफी। लैक्टो कैलामाइन टॉफी को हिंदी में लैक्टो कैलामाइन टॉफी कहते हैं। ये गुलाबी रंग की होती है। प्यारे बच्चों, देखो चोको इक्लेयर्स गोल्ड टॉफी। चोको इक्लेयर्स गोल्ड टॉफी को हिंदी में चोको एक्लेयर गोल्ड टॉफी कहते हैं। ये चॉकलेट वाली होती है। गोल्ड टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो माजिलो टॉफी। माजिलो टॉफी को हिंदी में मेजेलो टॉफी कहते हैं। ये फल के स्वाद की होती है। ये है मेजेलो टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो टॉफीचू टॉफी। टॉफीचू टॉफी को हिंदी में टॉफीचू टॉफी कहते हैं। यह चबाने में मजेदार होती है। ये है टॉफीचू टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो सेंटर फ्रेश टॉफी। सेंटर फ्रेश टॉफी को हिंदी में सेंटर फ्रेश टॉफी कहते हैं। इसके अंदर तरल भरा होता है। सेंटर फ्रेश टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो हजमोला कैंडी टॉफी। हजमोला कैंडी टॉफी को हिंदी में हाजमोला टॉफी कहते हैं। ये खट्टा नमकीन स्वाद की होती है। हाजमोला टॉफी। आज हमने 20 टॉफी के नाम सीखे। आपको कौन सी टॉफी सबसे ज्यादा पसंद आई, बताइए।